मैं काफ़ी ऊपर आ गई हूँ। साइड में वो है, सहेली बना के बातें कर रही है, पागल। ऊपर नहीं जा रही। मैं कहती थी लोग माउंट एवरेस्ट चढ़ के क्यों कहते हैं यहाँ ऑक्सीजन की कमी है, यहाँ लोग मर जाते हैं। हम ये थोड़ा सा मामूली सा सफ़र करके मुझे इस चीज़ का एहसास हुआ। मैं कहती हूँ कि कोई माउंट एवरेस्ट हाफ भी सर कर लेता ना, उसका भी वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम आना चाहिए। ये कोई आसान काम नहीं है। बहन मेरी अभी भी गप्पे मार रही है।